नाम शैलेश पटेल है। ये मेरी दुकान है कंप्यूटर सेंटर, जो कि साकिनाका जंक्शन में लोकेटेड है। मैं कंप्यूटर पार्ट्स और सेल्स एंड सर्विस में सब कुछ करता हूँ। बस आपको जो भी रिक्वायरमेंट हो, न्यू प्रोडक्ट हो, सेकेंड हैंड हो, और सर्विस की कोई रिक्वायरमेंट हो, या सॉफ्टवेयर से रिलेटेड कोई प्रोडक्ट या फिर कुछ भी आपकी रिक्वायरमेंट हो, तो ये इजीली अवेलेबल हो जाएगा इस शॉप पे। और मेरी शॉप 9 to 9 तक ओपन रहती है, और आपकी कोई भी रिक्वायरमेंट हो तो मैं आप फुलफिल कर सकता हूँ। थैंक यू।